जी अस्सलाम वालेकुम। लो प्यारे भाई, टैडी मादी का शौक करें। मियां नज़ीर ब्लड लाइन से मादी है ये टैडी, बिल्कुल न्यू पर साफ परों पे चेक करें आप, बिल्कुल साफ पर हैं। आउट क्लास स्टैंडर्ड की कबूतरी है जी ब्रदर। सलारा टैडी कबूतर चेक करें, बिल्कुल न्यू पर लैस हो रहा है, आउट क्लास माशाल्लाह से प्योर सलारा कबूतर है। चेक करें, प्योर हालत में सलारा कबूतर जी ब्रदर माशाल्लाह से चेक करें। बड़ी अकल का मालिक है, पट्ठा है ये मियां नज़ीर ब्लड लाइन का। ये चेक करें, पट्ठा है अभी, आउट क्लास स्टैंडर्ड की चीज़ है ये। देखिए रंग इसके लगे हुए हैं जी ब्रदर। ननकाने वाली लाखी, ये देखें जी रंग इसको लगा हुआ है। चेक करें, आउट क्लास स्टैंडर्ड की चीज़ है जी ब्रदर। ये फीमेल की आंख का शौक करें, पर देखें ज़रा माशाल्लाह से, ये दुम है, ये ऑरेंज रंग लगा इसे जी ब्रदर। माशाल्लाह से शौक करें आप, ठीक है जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। 10 पीस है मेरे भाई, चेक कर लें आप। चपड़ा कबूतर है ये, चेक करिए। सलारा टैडी चपड़ा, ये दबाज मादी, ये चेक करें आप मेरे भाई। ये टैडल मादी 10 पीस हैं ये, चेक कर लें। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करें। लोकेशन लाहौर।